pasa verde la maqueza. करना था कुछ अलग और जेब में थे सिर्फ 50 रुपए। गया उनके सहारे इधर से उधर, मगर लौट के आना पड़ा घर। पता चली उनकी अहमियत जब बेगम से हो गई लड़ाई और भूख से कुछ न दिया दिखाई। ऐसे में 50 रुपए के अंडा बर्गर से बुझाई पेट की आग। शादी में जाते हुए सूट के रंग से मिलता न था दुपट्टा तो दिल हुआ खट्टा, मगर दुपट्टे पर लगाई उसी रंग से मिलती 50 रुपए की लेस। फिर वजन भी करना था कम और गोरा करना था रंग, मगर बजट कर रहा था तंग। ऐसे में याद आए 50 रुपए के टोटके तो सारे गम हो गए हल्के। इसीलिए तो है आज का प्रोग्राम 50 रुपए के टोटकों के नाम। पाकिस्तान से मोहब्बत और जज्बा हुब्बुल वतनी जगाने के लिए मुनक्किद हो रहा है पाकिस्तानी आवाजों का सबसे बड़ा मुकाबला, जिसमें जमा हो रही हैं मुल्क भर से 14 आवाजें। 20 मार्च से 23 मार्च तक चलने वाले इस मुकाबले के जजेस होंगे नामवर गुलूकार आलमगीर, नईम अब्बास सूफी और अफशा अहमद। 23 मार्च को होगा प्रोग्राम का फिनाले और जीतने वाले खुशनसीब को मिलेंगे 1 लाख रुपए। कौन बनेगा सीजन 4 में पाकिस्तान की आवाज? देखते रहिए बनो पाकिस्तान की आवाज। सुबह इतने, एक तो खूबसूरत मौसम, इतनी खूबसूरत जगह और ऊपर से इतना ही खूबसूरत आवाज़ में खूबसूरत गाना, तो क्या ही बात है। इतनी खूबसूरत सिंगर ने गाया है और जनाब ये तो कुछ भी नहीं, आज का शो इससे और कहीं ज़्यादा खूबसूरत होने जा रहा है, क्योंकि आज के शो में हम आपको बताने जा रहे हैं। वैसे तो 50 रुपये में अब कुछ भी नहीं होता, जेब में अगर आपके 50 रुपये तो आपको कहते हैं भाई 50 रुपये से हो क्या सकता है, क्योंकि महंगाई दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। इसलिए आपने अगर किसी चीज़ का सलूशन ढूंढना हो और आप 50 रुपये लेके जेब में निकलें तो बड़ा मुश्किल होता भाई, कुछ भी नहीं होता। कुछ सिर्फ आपको एक अच्छी पानी की बॉटल मिल जाएगी महंगे ब्रांड की, वो भी नहीं होगा, लेकिन वो भी थोड़ा कम, वो भी आधे लीटर से भी कम की ही होगी पानी की बॉटल जो है। तो जनाब आज हम शो में जितनी भी चीज़ें बनाने जा रहे हैं वो तमाम तर चीज़ें 50 रुपए में बनेंगी। और अभी कव्वों ने बोलना शुरू कर दिया तो जिसका मतलब है कि हमारे डॉक्टर खुरम तो के रास्ते में है, क्योंकि वो अभी से उन्होंने
شروع کر دیا کہ اینٹیسپیشن میں انہوں نے گانا گانا شروع کر دیا. تو ہمارے ساتھ آج بادشاہ سلامت حکیم رضا لاہی ہیں ہمارے ساتھ, ہمارے ساتھ کچن کی ڈاکٹر, اور لوگ سب کو ڈاکٹر ہی سمجھنے لگے ہیں. اور آج ہمارے ساتھ ایک اور ڈاکٹر, ڈاکٹر امبر عثمان بھی ہیں, کنسلٹنٹ ڈرمیٹولوجسٹ بھی ہیں, اور یہاں پہ ہمیں لائف پروسیجرز بھی کر کے دکھائیں گی. اور جیسے میں نے آپ سے بولا تھا کہ جو کوے جو چہچہا رہے ہیں وہ بالکل صحیح چہچہا رہے تھے, کیونکہ وہ جو کووں کے کیا بولوں روحانی پیشوا جو ہیں ڈاکٹر خرم مشیر جو ہیں کووں کو بھی انہوں نے وائٹنگ انجیکشن کے لاروں میں لگا کے رکھا ہوا ہے کہ تم لوگ بھی ایک دن سفید ہو جاؤ گے. تو ڈاکٹر خرم مشیر بھی ابھی ہمیں تھوڑی دیر جوائن کرنے والے ہیں, اور ساتھ میں ڈاکٹر خرم مشیر کے وہ دوست جو کہ ڈاکٹر خرم مشیر کی انتھک سپورٹ کی وجہ سے جن کا قد کبھی لمبا نہیں ہوا, کیونکہ ڈاکٹر خرم مشیر ہمیشہ اپنی کونی ان کے کندھے پہ سجا کے رکھتے ہیں, تو وہ ان کے بوجھ تلے دب گئے ہوئے ہیں. حکیم شاہ نذیر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, لیکن ابھی مائک لگ رہا ہے جناب, میں جاتی ہوں. سب جو کہتے ہیں ڈاکٹر خرم بہت خوبصورت ہے, ڈاکٹر خرم ذرا دکھائیں میک اپ ہو رہا ہے ڈاکٹر خرم کا اس وقت, جو ہمیشہ لیٹ ہو جاتے ہیں, ہی از نیور آن ٹائم. ذرا کیمرہ مین صاحب اگر آپ دکھائیں نا, یہ تیاریاں ڈاکٹر خرم کی ہو رہی ہیں. یہ آپ اس وقت کیمرے پہ ہیں جی ڈاکٹر خرم؟ ہاں جی, فل ان کی جو پفنگ شپنگ سب آ جائے جی ڈاکٹر خرم کے لیے, زور دار تالیاں جی. خزانے کی چابی لے کے, خزانے کی چابی, خزانے کی نہیں گھر کی, انہوں نے کہا کیرنگ گھما دیتا ہوں تو آج گلے میں گھر کی چابی لے لیتا ہوں. یہ سوچ ہوتی ہے نا میرے, یہ عوام کے دل کی چابی. او یہ باتوں میں دیکھو, عوام کے دل کی چابی صرف اور صرف آپ کے وائٹنگ انجیکشن. دیکھیے یہ وہ چابی نہیں, وہ میری خدمت کا ایک انداز ہے. یہ میری خدمت, خدمت یہ پیار کا جیسچر ہے. لوگوں کو ہمیشہ کہتے کہ ایک بےچارے لوگ کمپلیکس میں لگے, لیکن آپ کی اپنی پسند ہے, آپ بس اپنی صحت کا خیال ضرور رکھیں. جیسا بھی ہو آپ یہ دیکھیں جو آپ کا کمپلیکشن ہو وہ اچھا ہو. اس کی ڈیکوریشن کرنا, سوفے لانا چھوڑ دیں کیونکہ یہ کمپلیکس ہے, ٹھیک ہے, گھر کو ایسے ہی چھوڑ دیں, کھلا چھوڑ دیں, مٹی آنے دیں. اگر میں بھی اتنے جتنے آپ وائٹنگ انجیکشن لگاتے ہیں اگر میں لگاتی نا جناب, تو آج میں پاکستان کا صدر ہوتی. میں آپ کو بتا رہی ہوں, مجھے وہ آپ کو مبارک ہو, وہ آپ کو بولنے کی اجازت ہی نہیں ہوتی, پانچ سال تک چپ بیٹھنے کی. وہ آپ ہی کہہ رہے ہیں اچھا آپ ہی بیٹھے چپ کرو. آج لاسٹ روپے میں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ اچھا آج ہم لوگ کہہ رہے ہیں جی بالوں کے لیے بڑی اچھی تھراپی ہے. اب بال آپ کے بڑے فلفی, بڑے ہیلدی ہوں گے. ساتھ میں بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہوگی کہ آپ کی جو جوڑوں میں ایک درد خواتین کے بہت ایشو ہوتا ہے 25-27 میں, ان کے بہت زیادہ فریکچرز بہت ہونے لگے ہیں, ذرا سا چوٹ لگتی ہے. اچھا اور تیسری چیز بچوں کی ہائٹ, اور چوتھی چیز بس کر دیں اگلی بتانے, اور چوتھی چیز بڑی امپورٹنٹ, آپ کا جو ہلکے آ جاتے ہیں ابھی درد سے لٹکی کی اور لمبی ہو جائیں گے. اچھا اور آخری چیز بڑا خوبصورت, آپ کے چہرے پہ چمک گلو ہوگا اور نیچرلی آپ اور حسین لگیں گے. جی بادشاہ سلامت. اچھا 50 روپے میں 500 فائدے ہیں, ہم کوٹ کے بتائیں گے, کچھ موٹاپے کے حوالے سے اور کچھ جو ہے وہ فیئر فیس جو ہے اس میں جیسے کہ داغ دھبے رہ جاتے ہیں ایکنی کے بعد, اس کے بتائیں گے, بالوں کے لیے بتائیں گے, اور بھی اس کے علاوہ کچن کی ڈاکٹر ہے یہ نا, ڈاکٹر کہتے تو میرے لیے تھوڑا سا انسلٹنگ ہو جاتا ہے, کچن لگا دیتے ہیں تو پھر میں خوش ہو جاتی ہوں. اچھا بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو 50 روپے میں ممکن ہی نہیں, جیسے کہ آپ نے بتایا. تو میں آپ کو بتاؤں گولڈ فیشل آپ کرواتے ہیں جا کے سیلون میں تو کتنا مہنگا ہوتا ہے, کیونکہ ایک تو گولڈ نام آ گیا اوپر سے فیشل آ گیا. وہ گولڈ فیشل بتاؤں گی جو میں پہلے ہی بتا چکی ہوں, اور یہ بہت بالکل چینج بتاؤں گی میں آپ کو, بہت اچھا آپ کا رزلٹ بہت اچھا ہے. وہ 50 روپے میں نہیں, 50 روپے کے اندر اندر ہی ہوگا, 50 روپے کے اندر ہی ہوگا. بالوں میں گرمیاں اسٹارٹ ہونے والی ہیں, تھوڑی تھوڑی ہو بھی گئی ہے, کسی کسی دن بہت گرمی ہوتی ہے, پسینہ بڑا آتا ہے, آپ نے آئرن کیا, واش کیا, بال دوبارہ سے اتنے گندے ہو جاتے ہیں, چپکو سے ہو جاتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو آئلی اسکیلپس جو ہوتا ہے, آپ کو سیبم ریڈیوس جو آپ کو ٹریٹمنٹ کروانا پڑتا ہے آپ کو, تو وہ ٹریٹمنٹ میں آپ کو 50 کے اندر اندر یہاں بتاؤں گی اس کچن میں. آپ اپنے بالوں کی حفاظت خود کر سکتے ہیں اپنے گھر میں, گھر کی چیزوں میں, کچن کی چیزوں سے, اور آپ کے بال بہت اچھے ہو جائیں گے. یہ مسئلہ ہے چپ چپو ہو رہا ہے, آپ کو شادیوں میں جانا ہے, ابھی واش کیا چپک رہے ہیں, تو وہ مسئلہ آپ کا حل ہو جائے گا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملیں گے. اور بھی چیزیں بتائیں گے جب تھوڑا سا موقع مل جائے گا. ٹھیک ہے جناب, ہمارے جو حکیم شاہ نذیر صاحب کے لیے بھی تالیاں ہو جائے. وہ آنے سے انہوں نے منع کر دینے کا, جب تک میرے لیے ویسے
तालियां नहीं बजेंगी, मैं भी नहीं। जी शानदीन साहब, वालेकुम अस्सलाम, क्या बनाने जा रहे हैं आप 50 रुपए से आज? नहीं तो सबसे पहले मैं डॉक्टर खुर्रम साहब का बहुत मशहूर हूँ, इनको घबराहट हो रही थी, थोड़े से 2-3 जोक सुनाए सही हो गए थे ये। वो जोक आप तो इसलिए हम लेट हो गए थे थोड़ा ठंडे जोक। और आज 50 रुपए में बाल लंबे करने का और स्किन के खड्डे निशान खत्म करने का, वजन कम करने का, बल्कि 50 रुपए से भी कम में हम आपको ऐसी एक रेमेडी बताएंगे जिससे आप 5 साल पीछे चले जाएंगे, आपकी स्किन इतनी अच्छी हो जाएगी। अब मैं डॉक्टर अंबर से तो पूछ ही सकती कि 50 रुपए क्या हो सकता है, क्योंकि जो ट्रीटमेंट्स हैं वो इतने में हो ही नहीं सकते। और अगर आप कोई बंदा आपको ऐसी कोई मशीन से ट्रीटमेंट आपको ऑफर कर रहा हो तो कभी उसके पास में जाइएगा, क्योंकि जितने आपको सस्ते के चक्कर में डालेंगे उतना ही आपको नुकसान हो सकता है। और 50 रुपए आपसे कोई भी अगर बात कर रहा हो तो मजाक कर रहा होगा स्किन ट्रीटमेंट को लेकर। घरेलू चीजों से तो हो सकता है, किचन की चीजों से तो हो सकता है बिल्कुल, लेकिन कोई मशीन हो वो नहीं हो सकता। बिल्कुल मदिया, आप बिल्कुल ठीक बात कह रही हैं कि हमारे लोग जो है सस्ते के चक्कर में होते हैं, वो ये देखते हैं कि कोई भी प्रोसीजर अगर हो रहा है तो वो सबसे सस्ता कौन कर रहा है, तो जो सबसे सस्ता कर रहा होगा उसके पास चले जाएंगे। देखें जी, जब हम मशीन्स यूज करते हैं तो हमें बहुत पर्टिकुलर होना पड़ता है, और शॉपिंग भी करती है तो ये देख के करती है कौन से दुकान में सस्ती चीजें मिल रही है, और ज्यादा पैसे जो है वो बच सकते हैं। बिल्कुल, तो जब हम मशीन्स की बात करते हैं तो हमें बहुत पर्टिकुलर होना पड़ता है। आप जिस किसी के पास भी जाएं, ऐसे इंसान के पास जाएं जिसको नो हाउ हो, जिसको नॉलेज हो मशीन्स के बारे में, क्योंकि हर मशीन हर इंसान के ऊपर नहीं चलती। अच्छा, कर कह रहे हैं आज कर कह रहे हम बेसिकली मदिया, मुझसे बहुत लोग पूछते हैं एंटी एजिंग के, आजकल माशाल्लाह मॉर्निंग शोज की वजह से और बहुत सारे हमारे टीवी के अवेयरनेस से लोगों को अवेयरनेस आ गई है कि एंटी एजिंग या उम्र से पहले आप कौन सी ऐसी चीज़ें कर सकते हैं जिससे आप अपनी स्किन को फ्रेश रख सकते हैं, यंग रख सकते हैं और ब्राइट ग्लोइंग स्किन हो सकती है। नॉर्मली हमारे पास पेशेंट्स आते हैं 40-45 साल के, और वो हमें कहते हैं कि हमने एक्स वाई जी ब्रांड के हमने एंटी एजिंग क्रीम्स हम यूज़ कर रहे हैं और हमें फ़ायदा नहीं हो रहा। तो उनको मैं यही समझाने की कोशिश करती हूँ कि जब हम ओवर द काउंटर प्रोडक्ट्स लेते हैं वो प्रिवेंशन के लिए होता है। मैं थोड़े से ना आम अल्फाज में, क्योंकि लोग देख रहे हैं तो मैं बहुत, हम कर क्या रहे हैं, हम यहाँ पे स्किन लिफ्टिंग का प्रोसीजर कर रहे हैं। जी बिल्कुल, एंटी एजिंग प्रोसीजर हम कर रहे हैं। कॉल आते हैं, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, आवाज बढ़ा दीजिए। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? मैं गुप्ता बात कर रही हूँ जी। कैसी हैं? ठीक हैं? जी क्या पूछना चाहेंगे जी? डॉक्टर खुर्रम से बात करनी थी। बिल्कुल भाई, हमारी कॉल आ गई। वालेकुम अस्सलाम, गुप्ता कैसी हैं? हेलो जी, ठीक ठाक जी। डॉक्टर साहब, मैंने अपने बच्ची के बालों से बात। जी जी बोले। हेलो, ये ना मेरे बच्ची के बाल ना सही नहीं है, तो मैंने आपसे ट्रीटमेंट लेनी थी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, उनकी आप जो है बच्ची की गजा अच्छी रखती हैं, आप उनको सब्जियाँ खिलाती हैं, मछली का इस्तेमाल है, दूध का इस्तेमाल, ये सब चीजें हैं? जी वो तो खाती है माशाल्लाह। अच्छा अच्छा बिल्कुल ठीक है, मैं आपको उसकी रेमेडी भी बता रहा हूँ। एक मैं आपको एक बड़ी अच्छी चीज बताता हूँ, उसकी गजा में आप कोशिश करें कि प्रोटीन तो होगा, एक मल्टी विटामिन बायोटिन की स्टार्ट करें, एक तेल आपको बनाना सिखाएंगे और बाकी चीजें आप अपना नंबर लिखवा दें, मैं आपको मल्टी विटामिन तेल, शैम्पू और हेयर मास्क मैं आपको आपके घर पे सही सही। अच्छा, एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम जी। चलें बल्कि मैं जी जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन सा बात कर रहे हैं जी? मैं बात कर रहा हूँ कश्मीर से। जी जी सर, जख्म किस तरह का, मतलब जो है वो मतलब एक कीलोइड बन जाता है ना, चोट पुरानी है काफी, लगा हुआ उसके ऊपर टेपिंग हुई थी। अच्छा, उसके बाद गुठली टाइप बन गई, चिकनी टाइप, जिसमें खारिश भी होती है थोड़ी। हाँ थोड़ी थोड़ी होती है बिल्कुल, उसमें ना वो एक बाउल टाइप बना। अच्छा, आप कराची में रहते हैं? कश्मीर।
कश्मीर से बात कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, मैं उनको एक बड़ी अच्छी रेमेडी बता रहा हूं। चलिए ठीक है, मुझे हम इनकी रेमेडी पे जरूर जाएंगे, लेकिन मुझे अभी ब्रेक लेनी है। और ब्रेक के बाद सबसे पहले चीज हम क्या बना रहे हैं? मोटापे के लिए। मोटापे के लिए तो और से कितने अरसे में वजन कम हो सकता है? इससे एक माह में तकरीबन 8 से 10 केजी। अगर आप चाहते हैं कि आप 50 रुपए में एक माह में 8 से 10 केजी रिड्यूस करें जनाब, तो आपको क्या करना है ये आपको बताएंगे बादशाह सलामत, लेकिन इस छोटी सी ब्रेक के बाद। कई मजा समा टीवी अपने प्लेटफॉर्म से फराहम कर रहा है आपको पिछले 3 सीजन की तरह इस साल भी अपनी आवाज। After the break, जनाब, और ब्रेक के बाद वापसी में जैसे अभी डॉक्टर खोरो मुझे कह रहे थे मदिया इतनी स्लिम कैसे, तो मैं स्लिम कैसे हूँ तो मैंने आपको बताया है, पिक साइज के साथ मुंह बंद मैंने बेसिकली किया है। लेकिन आप लोग और कसम से जब आप कीटो वगैरह सारी करना चाह रहे थे ना, तो उससे पैसा ठीक ठाक लगता है। लेकिन अभी जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, मैं नहीं आपको बादशाह सलामत जो बताने जा रहे हैं, 50 रुपए में एक ऐसा टोटका, और आज का हम आगाज इस टोटके से कर रहे हैं जिसमें आप एक महीने में 8 से 10 केजी वजन गिरा सकते हैं। तो वो क्या टोटका है, मुझे तो सुन के इतना अच्छा लग रहा है भाई। वो इस्तेमाल करें, उससे रंग वाकई निखरेगा आपका। आप ले लें 20 रुपए की इमली, 20 रुपए का ले लें आलू बुखारा, कुछ और उसके साथ 10 रुपए का पनीर ले लें, पनीर जो खुश्क होता है, जड़ी बूटी। आप लोगों को आवाज आ रही है ना? अच्छा, ये एक मट्टी के कूजे में डाल के रख लें, मट्टी के कूजे में, और उसमें पानी इतना डालें जो सुबह पी लें आप, फिर सुबह इतना डालें जो आप शाम में पी लें। इसी तरह ये पानी मुसलसल इस्तेमाल करें 10-15 दिन, आपका रंग निखरना शुरू हो जाएगा इंशाल्लाह। रंगत की बात होगी, वजन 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 एक बहुत अच्छा। हमने सबसे पहले पानी लेना है 1 लीटर, ठीक है, उसमें अजवाइन देसी हमने डालनी है 15 रुपए, ठीक है, ठीक है, जो कि खाने का 1.5 चम्मच के करीब, खाने का 1.5 चम्मच, ठीक है। अब देखिए 50 रुपए से बात आगे ना बढ़े, ये देखिएगा। हाँ, नहीं बड़ी बड़ी सख्ती है भाई। और जहाँ पे आपको लगे कि बात 50 रुपए से आगे बढ़ गई है, शोर करना शुरू कर दीजिएगा। अच्छा, हमने कलौंजी ली 15 रुपए की, ठीक है जी, 30 रुपए तो यहाँ पे हो गए, ठीक है, हाँ जी। और इसमें हमें खाने का सोडा लिया हमने, वो तो फ्री, हाँ फ्री, 5 रुपए का इतना सारा आ जाता है। हाँ, लेकिन हम इसकी भी कॉस्ट लगा लेते हैं, उसकी भी लगाई है, 10 रुपए इसके भी लगाते हैं, बंदा जाएगा आएगा 10 रुपए लगा लेते हैं, 10 रुपए ज्यादा लगाएं, ये ज्यादा है, 40 ज्यादा है ना, 10 रुपए शोर तो करें, कम होने चाहिए। हाँ, 1 रुपए का लगा लें, होने चाहिए, हाँ 3 रुपए होने चाहिए। और बड़ी इलायची हम इसमें डालेंगे 10 रुपए की, 2 से 3 लगा सकते हैं, ये है महंगी है। बात सुने, 50 रुपए तो पूरे हो गए। नहीं, थोड़ा ज्यादा लगाए थे इन्होंने। अच्छा ओके, ये ज्यादा। अच्छा, बाकी अब गैस का खर्चा चूल्हे का वो तो करना पड़ेगा, वो 43 हो गए ना, 43 वो समा उठा रहे ना, वो तो हम उठा रहे, वो मसला। और पानी आपको लेना पड़ेगा, पानी, हाँ पानी लेगा, ठीक है जी। अच्छा, इससे आप दुबले होंगे, मदिया की तरह लंबे नहीं होंगे। सही बात है, ये ना आप कहना कि मैं पतली तो। अच्छा, ये है, एक ये है कि इसको आपने रात भर इन चीज़ों को भिगो के रख दे, सुबह इनको जोश देना। दूसरा ये कि अगर आप एनी टाइम तैयार करना चाहते हो, तो फिर 1.25 लीटर पानी लें या 5 गिलास पानी लें, उसमें ये चीज़ें पकाएं। जब 4 गिलास रह जाएं तो इसको छान के रख लें ठंडा करके। इसको पानी को इस्तेमाल करना है, इसके 4 चम्मच लें, आधा कप पानी में मिलाएं सुबह शाम के। अच्छा, ये इसका एक और बड़ा मतलब मैजिक फायदा है, जिन लोगों को गैसेस पेन होते हैं, एंजाइना पेन होती है, या हमारे यहाँ उर्फ आम में कहा जाता है रीबादी के दर्द, वो दर्द जो सर्कल करते हैं, कभी शोल्डर में महसूस होते हैं, कभी जिस्म के किसी हिस्से में महसूस होते हैं, पेट में होते हैं, बाज़ लोगों को ये वहम होने लगता है कि हमें एंजाइना पेन हो रहा है गैसेस की वजह से, और वो कार्डियो जाते हैं वहाँ से क्लियर हो जाता है, ECG वगैरह सब सेट होती है, वो गैसेस जो सर्कल करती हैं बॉडी में, उनके लिए भी इंतहाई मुफीद है। दूसरी बात ये है
कि एक और चीज नोट रखें, ये ऐसे लोगों के लिए है जिनका बैड कोलेस्ट्रॉल बड़ा हो, फैट ज्यादा हो, एलडीएल, हाँ हेल्थी उनके लिए है। बाज लोग होते हैं कि उनको आजकल हमारे यहाँ ये होता है डाइट बड़ी जरूरी होती है मोटापे के लिए, यानी कि जैसे बदिया ने कहा कि मुंह पे टैप लगा ली मैंने, तो बाज लोगों से नहीं लगती, बाज लोग लगा लेते हैं, हिम्मत करते हैं, जिन लोगों से नहीं लगती वो भी याद रखें एक नुस्खा, इसमें आप 15 रुपए की काली पत्ती ले लें, 15 रुपए की आप ग्रीन पत्ती ले लें, सब्ज पत्ती, इन दोनों को मिला लें, मिला के रख लें, और इसमें 20 रुपए की इलायची डाल के इसको पीस के मिक्स करके रख लें, इसका एक चाय का चम्मच लें और 4 कप पानी में पकाएं, जब 2 कप रह जाए तो इसको छान लें, छान के सुबह खाली पेट पिए, इसी तरह से शाम को पिए, इससे आपको भूख ही नहीं लगेगी, जब भूख नहीं लगेगी तो आपका वेट जो है वो कम होना शुरू हो जाएगा और इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं। ये डायबिटीज के पेशेंट भी जो है वो आराम से ले सकते हैं, डायबिटीज के सारे ले सकते हैं इसको, कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं, साइड इफेक्ट नहीं है, बस ये है कि उसको ठंडा करके पीना है आपने। अच्छा एक चीज, बहुत सारी ऐसी खवातीन जिनके घर नया नया अल्लाह पाक ने उनको बेबी दिया होता है, तो वो बहुत कह रही होती है कि हम अपना वजन जो है वो कम कैसे करें, तो क्या वो खवातीन ये 1 महीने या 1.5 महीने के बाद वो ये बना के पी सकती है, उनको कोई नुकसान देते हैं उनके लिए? हाँ, जो दूध पिलाने वाली माएँ हैं उनके लिए मुलासिब है कि जब तक बेबी जो है वो 8 माह का ना हो, बच्चा 8 माह का ना हो, तब तक वो इस तरह की कोई मेडिसिन इस्तेमाल ना करें। हाँ अलबत्त वो ये कर सकती हैं कि दोपहर के खाने में फ्रूट ले लें अच्छा सा, और उसके साथ खीरा ले लें, उसके साथ आप थोड़े से उबले हुए चने डाल लें, उस पर आधा लीमू निचोड़ें, काली मिर्च, काला नमक डालें, दोपहर के वक्त पेट भर के खाएं जितना खा सकते हैं, सुबह का नाश्ता करें, दोपहर में आप ये खाएं, रात का कम कर दें, तो इससे वो उनके लिए भी अच्छा रहेगा। सही। अच्छा जी, वजन तो कम हो गया, वजन कम करने के लिए इतना जबरदस्त 50 मिनट टोटका बता दिया, लेकिन जब हम वजन कम कर रहे थे तो एक चीज जिसका बहुत ज्यादा नुकसान होता है वो ये कि हमारे बाल गिरना शुरू हो जाते हैं, और अगर मैं बालों की बात करूँ तो क्योंकि गर्मियां शुरू हो चुकी हैं और बालों की रूट्स में जो सीबम है वो आ जाता है बिल्कुल, और पसीना आ जाता है, तो फिर रोज रोज बाल धोने पड़ते हैं, और रोज रोज बाल धोना बिल्कुल भी अच्छी चीज नहीं है, आप शावर रोज ले लें लेकिन बाल रोज ना धोएं, क्यों चाहिए बालों को, गर्मियां बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा पसीना आ रहा है, तो हफ्ते में 3 दफा आप इसको वॉश करें, शैम्पू करें, और सर्दियां है ठंडा मौसम है तो 2 दफा करें, और ऑयलिंग करें, जब जब आप वॉश करें तब आप ऑयलिंग करें, ऑयलिंग भी 1 से 1.5 घंटा करें, तो आपके बालों के लिए बहुत जरूरी भी है और बाल भी आपको हेल्दी होते हैं। और दूसरा ख्याल ये रखना चाहिए, हम शैम्पू कर लेते हैं, शैम्पू करने के बाद फौरन गीले गीले बालों में कंघा करते हैं, जहाँ हमारे 20 बाल गिरने होते हैं वहाँ हमारे 50 बाल गिरने चाहिए बिल्कुल, क्योंकि वो हमारे फॉलिकल के अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं जो हम शैम्पू यूज़ कर रहे हैं, तो थोड़ा सा फॉलिकल को आप सुकड़ने दें, बालों को स्ट्रांग होने दें, सूखने दें, उसके बाद आप कंघा करेंगे तो आपके बाल की क्वांटिटी है जो कम गिरेगी। ठीक है, अच्छा इन छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखें, बना क्या रहे हैं? अच्छा हम बना रहे हैं, ट्रीटमेंट बता रहे हैं कि जो सीबम जो ऑयल ज़्यादा रिड्यूस हो रहा होता है, बहुत निकल रहा होता है हमारे स्कैल्प के अंदर से, और बहुत चिकने चिकने हमारे बाल हो रहे हैं, तो उसको थोड़ा सा कम किस तरह से हमने करना है वो मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे ले लेना है एक अंडा, अंडा जैसे कि आपको पता है कि प्रोटीन से भरपूर है, कंडीशनर भी है बहुत बेस्ट, तो पूरा अंडा ले लेंगे, इसमें सिर्फ जर्दी या सफेदी का इस्तेमाल नहीं है, पूरा का पूरा अंडा हमने ले लिया। और दूसरा मैं यहाँ पे लूंगी बेकिंग पाउडर, एक अंडे की कॉस्ट मेरे यहाँ पर 10 या 12 रुपये, 10 का भी आता है 12 रुपये का भी आता है, आप ये लगा लें कि कितने का होगा। बेकिंग पाउडर जो है हमारे स्कैल्प में जाकर कितना डालना है, ये आपने 1 टीस्पून भर के डालना है, ये तो खैर ज्यादा है वो जितना हमारा ऑयल निकल रहा होता है उसको कंट्रोल करता है, डेंड्रफ को दूर करता है। इसका मैंने तकरीबन बेकिंग पाउडर की जो मैंने कॉस्ट यहाँ पे लगाई हुई है तकरीबन ये 3 या 4 रुपए है, इससे ज्यादा क्योंकि हाँ, ठीक है ज्यादा नहीं है। और उसके बाद मैं यहाँ पे लूंगी पालक का पेस्ट, पालक आपने ले लेनी है तकरीबन 1 प्याला, वो भी मैंने 10 रुपए लगाई हुई है उसकी, तो एक पूरा 1 प्याला लेके इसमें थोड़ा सा पानी डाल के पेस्ट बना लिया है, हम ऐसे ही मिला लेते हैं उसको थोड़ा सा। अच्छा तो सीधा प्रोटीन बालों को जा रहा है, बालों का सारा प्रोटीन जा रहा है। और अब मैंने यहाँ पर लेना है चमेली का तेल, चमेली का तेल ये भी आप तकरीबन 10 रुपए का लगा लें इसको, क्योंकि ये बॉटल जितने की आएगी तो 1 टीस्पून ही लेना है, ज़्यादा तो लेना नहीं है हमें, तो 1 टीस्पून लेके थोड़ा सा मैं इसमें मिला दूंगी ताकि एक अच्छी सी खुशबू आए, वरना आप ये अंडा भी लगा रहे हैं और पालक भी है तो आप ये ना लगे कि बालों में स्मेल आ रही है। हैवी प्रोटीन ट्रीटमेंट है, बहुत ज़्यादा हैवी और घर का बना हुआ है। अच्छा जो बेकिंग सोडा हमने डाला है वो इससे डाला है कि वो जो क्या कहते हैं जो पसीना कंट्रोल करता है, बेकिंग सोडा आपका पसीने को कंट्रोल करता है, जो आपका डेंड्रफ होता है उससे खत्म करता है। और इसके अलावा मैं बेकिंग सोडा के बारे में एक बार पढ़ी थी कि बेकिंग सोडा जो आप जो गर्द जो आपकी स्कैल्प पे जमी हुई होती है उसको साफ करता है, शैम्पू से भी नहीं निकलती,
तो वो उसको पोर के अंदर से साफ, स्किन पे लगाओ तो आपके पोर के अंदर से वो मैल निकाल देता है, वो जो गंदगी डस्ट उसको निकाल देता है, तो बालों के अंदर से भी वो निकाल देता है, आपके फॉलिकल भी दूर करता है, सारी चीजों को दूर करता है, आपके स्कैल्प बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, तो आपका सीबम भी कम निकलेगा और कम मिकदार में पसीना आएगा और आपके बाल भी अच्छे रहेंगे। इसको हमने बना लेना अच्छी तरह से, लगाने का तरीका क्या है, बस इसको अपने हाथों की मदद से लगाएं, ब्रश की मदद से लगाएं, जैसे अंडा दही हम अंडा दही लगाते हैं इसी तरह से इसको लगा के तकरीबन आपने एक घंटा इसको छोड़ देना है। एक घंटे के बाद आप वॉश कर लें जिस शैम्पू से आप वॉश करते हैं, और अच्छा रिजल्ट चाहिए तो आपने तौलिए को गर्म पानी में डालना है। जब आप वॉश कर लें अपने बालों को, अपने बालों पर लपेट लें वॉश करने के बाद, तक जब तक आपका तौलिया गर्म पानी में डिप करके इसको निचोड़ के अच्छी तरह से आपने लगा लेना, जब तक वो ठंडा नहीं होता तब तक लगा रहना। अच्छा, ये हफ्ते में हम एक बार लगाएं या महीने में दो बार? ये ट्रीटमेंट जो होते हैं वो हफ्ते में एक बार होता है और आप महीने में चार बार करें। जब आप देख रहे हैं कि आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो गया है, पसीना इतना नहीं आ रहा, डैंड्रफ खत्म हो रहा है, बाल भी हमारे अच्छे हो रहे हैं, शाइनी हो रहे हैं, फिर आप इसको 15 दिन में एक दफा करें, फिर और अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं। ट्रीटमेंट इसी तरह के होते हैं, फिर और अच्छे रिजल्ट, फिर महीने में एक दफा, फिर आपको लगता है कि मेरे बाल छोड़िएगा मत। सर्दी आ जाए तो और बात है, और बात है, लेकिन सर्दियों में आप एक दोपहर के वक्त करें जब सूरज निकल रहा होगा तब एक भी करें, उसके बाद फिर टोटल जो इसके पैसे है वो आई थिंक 50, क्योंकि आप बेकिंग पाउडर के ज्यादा पैसे लगे हुए, बेकिंग पाउडर तो तकरीबन 2-3 रुपए का होगा, 43-42 का इसकी कॉस्ट पड़ेगी। क्या बात है। अच्छा जी, कॉलर साथ है, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही है जी? क्या हाल है मजीद, आप बहुत प्यारी लग रही हैं, ठीक ठाक हैं? बहुत शुक्रिया जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। क्या पूछना चाहेंगी जी? फोरम से बात कर रही हूँ, सीमा बात कर रही हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम सीमा, कैसी हैं आप? हेलो, क्या हाल है डॉक्टर साहब, ठीक ठाक है? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप बताइए। हेलो डॉक्टर साहब, क्या हाल है आपका? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप बताइए सीमा, क्या हो गया? डॉक्टर साहब, मैंने अपनी ट्रीटमेंट करवानी है, मेरे फेस से रिंकल्स बहुत ज्यादा है और मैं अपनी एज से बहुत ज्यादा लगती हूँ, 40+ हूँ, लेकिन ऐसे लगता है कि मैं तो 50-60 का हूँ। अरे नहीं, आप बिल्कुल मेरे पास आ जाएं। कराची में कहाँ रहती हैं? आंखों के नीचे ज्यादा रिंकल्स। आंखों के नीचे ज्यादा है, आप कहाँ रहती हैं कराची में? कराची में कुरंगी में होती हूँ डॉक्टर साहब। बिल्कुल बिल्कुल, कराची में कहाँ रहती हैं? कुरंगी में रहती हैं। आप आज मेरे ख्याल है आज आज में बेस्ट ये रहेगा कि आप 22 मार्च को थर्ड कमर्शियल लेन जमजमा पे आप आ जाए और एक नंबर मैं आपको बताता हूँ, आप रिंग कर लें और फौरन आप उनको टाइम बता दें, मैं फ्री आपका ट्रीटमेंट करूंगा। आप लिख लें 03-22-2532-442 0322-2532-442 एक और कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। सुनने सुनने, हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रही हैं? हेलो जी, वालेकुम अस्सलाम, साइमा बोल रही हूँ इस्लामाबाद से। साइमा कैसी हैं आप? साइमा भी हमारी रेगुलर कॉलर हैं जी। साइमा अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा की तरह बहुत प्यारी, बहुत फ्रेश, अल्लाह मियां आपको ऐसे ही रखे। इलाही आमीन, बहुत शुक्रिया, अल्लाह आपको भी सलामत रखे हमेशा। और जी डॉक्टर खुर्रम से मैंने बात करनी है, अपने भाई जो ना मेरे पिंक पैंथर। अरे सिंड्रेला की, सिंड्रेला वाली। मुझे आप डॉक्टर खुर्रम इतने अच्छे लगते हैं अपने भाइयों जैसे, माशाल्लाह खूबसूरत, इसलिए मैं आपको प्यार से पिंक पैंथर कहती हूँ। अरे बड़े प्यार की बात है, मैं तो खुश हो रहा हूँ, मैं तो खुश हो रहा हूँ जी जी जी। कैसी आप ठीक ठाक है? बहुत जी जी साहब, अल्लाह का शुक्र है। बस भाई मैंने पूछा था कि मेरे ना चेहरे पे ईचिंग स्टार्ट हो गई है, अभी गर्मियां स्टार्ट होते ही। जी बिल्कुल बिल्कुल, और पसीना ज्यादा आ रहा होगा थोड़ा ना? बिल्कुल, मैं आप नहीं आप, पसीना ऐसा नहीं आ रहा है, ड्राई स्किन है, इस्लामाबाद में तो अभी इतनी गर्मी नहीं है। मैं आपको बड़ा एक अच्छा बड़ी रेमेडी बता रहा हूँ, एंटी फंगल मिला, एंटी फंगल और साथ में हमारे जिन भाई की जिनकी कॉलेज, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वो भी आपसे पूछ रही थी, उनसे भी आपसे बिल्कुल दोनों का बताता हूँ। मुझे अभी ब्रेक लेनी है जल्दी से, ब्रेक से वापस आएंगे तो कश्मीर वाले भाई और सामा दोनों को बताएंगे, और साथ में स्किन की रेमेडी डॉक्टर खुर्रम के पास जाएंगे, स्किन को अच्छा मजीद कैसे करें निखार 50 रुपए में। 50 सोचिए डॉक्टर खुर्रम 50 रुपए अलग से, ब्रेक के बाद देखते हैं कहीं मजा आएगा। Yes.
पाकिस्तान से मोहब्बत और जज्बा हुब्बुल वतनी जगाने के लिए मुनक्किद हो रहा है पाकिस्तानी आवाजों का सबसे बड़ा मुकाबला, जिसमें जमा हो रही हैं मुल्क भर से 14 आवाजें। 20 मार्च से 23 मार्च तक चलने वाले इस मुकाबले के जजेस होंगे नामवर गुलूकार आलमगीर, नईम अब्बास सूफी और अफशा अहमद। 23 मार्च को होगा प्रोग्राम का फिनाले और जीतने वाले खुशनसीब को मिलेंगे 1,00,000 रुपए। कौन बनेगा सीजन 4 में पाकिस्तान की आवाज? देखते रहिए बनो पाकिस्तान की आवाज। जनाब, और ब्रेक के बाद मैं चाहूँगी कि मैं डॉक्टर अमर उस्मान के पास भी जाऊँ, क्योंकि आज वो यहाँ पे ट्रीटमेंट लेकर आई हैं। वो ट्रीटमेंट जो है वो हम उनका स्टार्ट करवा दें। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो अभी ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं, ये क्या ट्रीटमेंट है, इसका नाम क्या है, कितने में ट्रीटमेंट हो जाता है, कितना ज़रूरी है? देखिए जी, बेसिक एंटी एजिंग ट्रीटमेंट 2000 से शुरू होता है। अच्छा, ठीक है, मिनिमम इससे कम नहीं, पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, ठीक है जनाब, अगर मशीन से किया जाए? जी, मशीन से किया जाए। ठीक है, आज हम क्योंकि हम बाहर आए हुए हैं, नॉर्मली हमारे क्लिनिक्स में भी बिग बड़ी मशीनें होती हैं, ये हमें उसका एक मिनी वर्जन ला के आप लोगों को डिमॉन्स्ट्रेशन की वजह से हम यहाँ पर आए हैं, आपको डिमॉन्स्ट्रेट कराएंगे। बेसिकली इनकी बेस उतारनी पड़ेगी। जी बिल्कुल, इसीलिए वो क्लिंजिंग करेंगी इनका, इनकी ताकि बेस उतारेंगे और उसके बाद हम बाकायदा से प्रोसीजर स्टार्ट करेंगे। चलें, ठीक है, आप यहाँ पे जिनकी क्लिंजिंग करेंगे, प्रोसीजर स्टार्ट करवाएं। डॉक्टर खुर्रम, पहले तुम्हारे जो कश्मीर वाले भाई हैं, जी बिल्कुल बिल्कुल, उनके लिए, हाँ बिल्कुल। अच्छा, उनके है कीलॉइड, KELOID, मैं तस्वीरें निकालता हूँ, मगर मैं थोड़ा लिस्ट करके कीलॉइड, ठीक है। उसमें क्या होता है, उनको एक कश्मीरी वाले भाई के लिए सिल्वर नाइट्रेट क्रीम, सिल्वर नाइट्रेट क्रीम, ठीक है, इन पेट्रोलियम जेली, ये मिक्स करके बनाएंगे क्रीम, फार्मेसी से बनवाएंगे और पूरे जहाँ पे उनके कीलॉइड है वहाँ पे लगा के ऊपर से सनी प्लास्ट लगा के रखेंगे 3 times a day, ठीक है, और एक टैबलेट जरूर खाएंगे जिसके अंदर कोलेजन इलास्टिन होता है, क्योंकि जिससे वो सप्रेस होता जाएगा, और एक एंटी एलर्जी डिस्लोरेटिडीन जरूर खाएंगे, उससे बड़ा फर्क पड़ेगा। अच्छा, अब हमारी मिस अमीना, ठीक है, उनके चेहरे पे बहुत इचिंग होती है, 3 क्रीमें उनको मिला के लगानी है, कैनाकॉम, KENACOMB, कैनाकॉम, उसके साथ फ्यूसिल, FUSIL, और उसके साथ ऐड करेंगे बहुत सारी क्वांटिटी में विटामिन ई का मॉइस्चराइजिंग लोशन, ये पूरे चेहरे पे लगाएंगी, और एक टैबलेट रोजाना लेंगी जार्डन, JARDIN, एक गोली रात में उनके चेंज इंशाल्लाह भी होते हैं। जी, आप क्या बना रहे हैं? एक बड़ी अच्छी सी, रजा भाई ने जैसे वेट लॉस करने के लिए, वेट लूज करने के लिए वेट लॉस बड़ा अच्छा इन्होंने ड्रिंक बनाया था, हम एक बड़ी अच्छी सी क्रीम बना रहे हैं जिससे एक तो आपका बॉडी कंटूरिंग होगी, ठीक है, और होता ही है कि लड़कियां वजन भी कम कर लेती हैं, उसके बाद क्या होता है कि अगर आपका राउंड फेस है तो स्किन फैट कर जाती है ना, लटक जाती है, बाजू लटक रहे हैं, फैट निकलता है, और खास तौर पर अगर आपका राउंड फेस है तो बहुत एकदम से यंग एज में आपकी स्किन लटक जाती है, एक्सरसाइज भी नहीं मालूम, बिल्कुल, हाँ वो भी बेचारी यंग एज में कहती है जी बोटॉक्स लगा दो, बड़ा गलत होता है, ठीक है, तो उनके लिए बड़ा जबरदस्त रेमेडी बना रहे हैं, और इसके अंदर हमने क्या किया, थोड़े से चावल और उनका पानी, पानी लेना, ठीक है, भिगो के रख दिया था, बिल्कुल भिगो के रख दिया था, और थोड़े से चावल भी इसके अंदर, क्योंकि अभी हम इसको एक मिक्सचर बना के, बड़ा लेप टाइप होगा जिसके अंदर थोड़ी सी चीज होगी, और ये चावल और पानी बिल्कुल आपको मेरे ख्याल है 3 to 4 rupees का पड़ेगा, पानी आपने पानी घर के आपने नलके से भरा है, ठीक है, और ये चावल ये खाले 2 chamches होंगे, ठीक है, चावल गीले करने के तो 10 rupees होंगे, एटलीस्ट इतना तो लगा है ना, 5 तो लगा, 5 rupees लगा, ठीक है। अच्छा जी, ये 20 wax, शहद की 20 wax, ये गुड़ लग रहा होता है, मैं भी गुड़ी समझी, ठीक है, ये मगर 20 wax है, और इसका चूरा जो बचा हुआ है 5 rupees का आपने डाल दिया जी, 10 lagao, 10 lagao, 10 lagao, ओके 10 लगा, डॉक्टर साहब ये याद रखिएगा, गेम 50 से ऊपर के शोर मचा देना है, नहीं नहीं, अच्छा ये, अच्छा ये लॉन्ग है, 4 longs कितने की आएंगी ये तो बता दें, 10 rupees की, अरे 10 ka 4 aayengi, नहीं होता है 90 की, 4 की, ये सोने की लॉन्ग है, नहीं कम करो उसको, कम करो, 20 wax के बारे में बता दीजिएगा, के बारे में जी, कि ये शहद के छत्ते का मोम, शहद की जी बिल्कुल बिल्कुल, 20 wax, मोमबत्ती वाला मोम, नहीं नहीं नहीं, हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल। अच्छा जी, दो ये आपने बिल्कुल मेरे ख्याल है लौंगे, 4 longs, ये डायमंड की नहीं है, ये सोने की भी नहीं है, ये 2 chamches shahad, 15 rupees, ये घर के अंदर आपके रखा हुआ, ये तो महंगा होगा, ये पुराना एक्सपायर्ड होने वाला तकरीबन, अल्लाह माफ करे, एक्सपायर्ड चीजें नहीं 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 नहीं, 20 rupees लगा सकते हैं आप खाने के लिए, बिल्कुल लगा सकते हैं, ठीक है, आप लोग 20 rupees, अच्छा जी उसके अंदर हम डालेंगे जी थोड़ी सी, 2 chamches
ये पेट्रोलियम जेली जो बड़ी सड़ रही थी उसको आप यू में लाइए। ये बंदा एक्सपायर्ड नहीं नहीं तो हो चुकी है। एक चमचा ठीक है, ये लगानी है बॉडी पे लगाना है तो खराबी नहीं होगी। ठीक है, डॉक्टर साहब का कहने का मकसद ये कि आपके घर पे पड़े पड़े खराब हो जाते हैं। देखिए डाला आपने, देखिए सबसे पहले आपने डाला जी चावल का पानी, उसके अंदर आपने डाला जी थोड़ी सी, आपने डाला जी उसके अंदर बीवैक्स, हाँ जी ठीक है, उसके अंदर हमने डाले जी लौंगे, उसके अंदर हमने पेट्रोलियम जेली, अब थोड़ी सी हम दालचीनी का एक घंटा, ठीक है बस साथ ऐड करेंगे जी, ये थोड़ा सा अदरक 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 और थोड़ा सा मेथी का पाउडर, बस बस अदरक और मेथी का पाउडर दो चमचे, बस बस, और ये क्रीम तैयार है। वो पड़ोसियों से ले ले, 50 तो हो चुके थे। नहीं नहीं नहीं, हमारे खिलाफ कर रही है, 100 रुपए की ये बनी है। अच्छा इसको लगाना कैसे, इसको मैं पूछूंगी, लेकिन एक ब्रेक लेनी है, न्यूज ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं, कहीं मजाइएगा। पाकिस्तान से मोहब्बत और जज्बा हुबुल वतनी जगाने के लिए मुनक्किद हो रहा है पाकिस्तानी आवाजों का सबसे बड़ा मुकाबला, जिसमें जमा हो रही हैं मुल्क भर से 14 आवाजें। 20 मार्च से 23 मार्च तक चलने वाले इस मुकाबले के जजेस होंगे नामवर गुलूकार आलमगीर, नईम अब्बास सूफी और अफशां अहमद। 23 मार्च को होगा प्रोग्राम का फिनाले और जीतने वाले खुशनसीब को मिलेंगे 1,00,000 रुपए। कौन बनेगा सीजन 4 में पाकिस्तान की आवाज, देखते रहिए बनो पाकिस्तान की आवाज। मैंने कैसे पहले कि हम लिरिक्स बोले तो जल्दी से मैं आपको वेलकम बैक कर देती हूँ, क्योंकि वक्त कम मुकाबला तो निहायत ही सख्त। मैं अब हकीम शाहनज़ीर अच्छा हकीम शाहनज़ीर साहब के पास अब जरा हम आ जाते हैं, क्योंकि आप जरा बालों के हवाले से, अच्छा सॉरी आपके पास आने से पहले डॉक्टर खुर्रम हमने इसको लगाना कैसे जो आपने बनाया था? बिल्कुल, ये देखिए मदिया बिल्कुल तैयार हो गया, किसी को भी बुला के लगाते, ये देखिए मदिया कहाँ? जी जी इधर मदिया इधर है। हाँ। मदिया ये देखिए ये बिल्कुल मक्खन बन गया है। अच्छा जी। और हम डबल चिन पे कहीं पे भी लगाएंगे, ये पूरा एक अच्छी तरह से ये वैक्स आपकी पूरी बॉडी डबल चिन या बाजुओं पे टांगों पे बिल्कुल उसको जमा देगा, बिल्कुल ये स्टिफ कर देगा। ये देखिए आपने लगाया
और इसको आप छोड़ देंगे, ऊपर से आप चाहे तो रैप ले लें और बिल्कुल आपकी डबल चिन कंटूरिंग. अच्छा होता ही है कि अगर आपकी पूरा फेस भी नहीं लगाएंगे साइड में. अच्छा लड़कियां आम तौर पे जब वेट लूज करती हैं बड़ा बुरा उसका इफेक्ट आता है, चेहरा लटक जाता है. वो बहुत कम होता है कि आप वेट लूज करें और स्किन फ्रेश रहे. तो वो हम ये करेंगे कि आप वेट लूज करने के बाद जो स्किन लटक जाती है उसके लिए बेहतरीन चीज़ है. अभी किसी को लगाएंगे भी और इससे आपकी बॉडी अच्छा थोड़ा ये भी होता है कि थोड़ी खवातीन थोड़ी सी मतलब वेट लूज भी करें, कुछ एरियाज आपके फ्लैबी रहते हैं रहते तो जो फ्लैबी एरियाज हैं उनके लिए आपको टैबलेट भी देंगे और ये 50 रुपए के अंदर बनी. क्या बात है जी, क्या बात है, जोरदार तालियां. इसमें सोने की लौंगी डलवाई है जी. शान अजीज साहब क्या बना रहे हैं अभी. मैं 50 रुपए में चेहरे के कील, मुहासे, धब्बे, छाइयां, व्हाइट हेड, ब्लैक हेड, यानी कि हमें 2500-3000 का फेशियल कराने की जरूरत नहीं है इंशाल्लाह. बेदाग चेहरा, बेदाग चेहरा 50 रुपए में. 50 रुपए में ठीक है. और अब काफी ऐसे उनके उनके लिए भी ये बहुत बेहतर है जिनको एंजाइटी डिप्रेशन की वजह से भी चेहरा खराब हो जाता है और साथ में जब चेहरा धोते हैं तो पिगमेंटेशन कम हो जाती है, थोड़ी देर के बाद दोबारा निकल आते हैं चेहरे पे. ये उन सारे निशानों को खत्म कर दिए. सही है, क्योंकि बहुत से लोगों पे जो हमारे चेहरे अब ही खराब होने लग जाते हैं उसकी भी डिप्रेशन हो जाती है. बिल्कुल हो जाता है. इसके लिए एक गिलास गन्ने का जो जूस है वो पिया करें. अच्छा वो 50 रुपए से बाहर है, इसके अंदर ही है. नहीं वो 50 रुपए से बाहर है, वो बाहर जाके खाना पीना है ना. बाहर वैसे बाहर जाके 50 रुपए का खरीद के पी ले अलग से. 30 रुपए 35 रुपए यदि ऐसा हो तो समंदर के किनारे पे ये सीपियां होती हैं आपने देखा होगा, ये उसका पाउडर है. ये लेना है तकरीबन. ये तो बड़ा महंगा है. कितने का ये? ये 20 रुपए का ले. अच्छा 20 रुपए का, 20 रुपए का, 20 रुपए का ले लो. 20 रुपए का तो बहुत ज्यादा मिल जाएगा. 1 टीस्पून डाला है जी हाँ, इसमें से मैंने 1 टेबल स्पून डाला है जी हाँ. ये अनार के फूल है, ये अनार के फूल साबुत है, ये उसका पाउडर है. अच्छा ये आप बहुत अच्छा करते हैं कि आप साबुत फॉर्म में भी लेकर आते हैं कि किस तरह से होता है. हाँ ये अच्छी बात है. आप भिंडी अनार के फूल कितने में आए जी? अनार के फूल हमने डाले हैं इसमें 10 रुपए के. अच्छा ठीक है, 10 रुपए के अनार के फूल, 20 रुपए के भिंडी के बीजों का पाउडर और सिपियों का पाउडर 10 रुपए में और 40 हो गए. ये भिंडी के बीज है. अच्छा ठीक है, ये साबुत है और ये उसका पाउडर है. अच्छा ये भी 20 रुपए का डालना है. अच्छा ये स्किन को टाइट भी करेगा जी, कलर को भी साफ करेगी और इसमें 10 रुपए का टमाटर पेस्ट. ठीक है, टमाटर का पेस्ट. ये टोटल मिला के 50 रुपए हुए. जबरदस्त, इन्होंने सही हिसाब लगाया. हाँ मैं भी ये नोट कर रही हूँ उनको. ये टमाटर पेस्ट में इसका पेस्ट बनाना है और चेहरे को साबुन से धो के. और आजकल टमाटर भी सस्ते हैं. या टमाटर भी सस्ते 5 रुपए का मिल जाएगा. 5 रुपए के 4 मिल जाएंगे. 4 मिल जाते हैं. हाँ, आजकल सस्ते हुए हुए. आप और वो खरीदारी करते होंगे ना? जी जी मैं खरीदारी करता रहता हूँ. मैं और मैं कोई भी ठेला देखता हूँ मैं जरूर पूछता हूँ यार ये क्या भाव है, ये क्या भाव है, ताकि मुझे लेने में आसानी हो जाए खरीदने में. वाह वाह, बजट के अंदर आज. तो इसमें पूरे चेहरे पे अप्लाई कर लें, 10-15 मिनट लगा रेसिपी बता रहे थे ना, सब बोलने लग जाते हैं. आपको इम्पोर्टेंस ही नहीं दे रहा होता. क्या करूँ, वो भी तो ठेले की तरफ चले गए थे, टमाटर के ठेले की तरफ. अल्लाह मेरी घर पे भी कोई नहीं सुनता. इसमें हमने लिया है भिंडी के बीज का पाउडर, गुले अनार, सिपियों का पाउडर और टमाटर का पेस्ट. ठीक है, ठीक है. इन्हें मिलाकर हमने पेस्ट बना लिया और चेहरे को साबुन से धो के पूरे फेस पे अप्लाई कर लिया. गर्दन पे, सब पे अप्लाई कर लिया. 10-15 मिनट लगा रहने दें, फिर पानी का स्प्रे करें और हल्के हाथ से रब करें. 1 मिनट रब करना है और फिर साबुन से चेहरा धो लेना है. एक टाइम एक दिन छोड़ के करना है. पहली वीक में धब्बे निशान तकरीबन खत्म की जाने होंगे और 21 दिन यूज करें, चेहरा बिल्कुल शादाब हो जाएगा. और स्किन से क्योंकि एंटी रिंकलिंग इसलिए है क्योंकि जो हम इसमें भिंडी के बीज आ रहे हैं उसमें लेस होती है, लेस होती है. जी अगली चीज हम क्या बनाने जा रहे हैं? हाँ आपने बहुत कुछ सुना होगा, एलोवेरा क्रीम, एलोवेरा लोशन. आज हम बनाएंगे एलोवेरा से हेयर लोशन. अच्छा, हेयर ऑयल. एलोवेरा से लेकर उससे पहले मैं जरा आ रही हूँ डॉक्टर अंबर के पास, क्योंकि डॉक्टर अंबर ने यहाँ पे ट्रीटमेंट है वो स्टार्ट कर लिया है इनकी तरह का. अच्छा हमने इनको अभी क्या लगाई, क्रीम लगाई? अभी हमने इनकी फाउंडेशन साफ की, फेस वॉश किया, क्रीम किया, एल्कोहल स्वैप से इनका डिसइंफेक्ट किया ताकि इन्फेक्शन के कोई चांसेस ना हो. फिर उसके बाद हम एक्सफोलिएशन कर रहे हैं. ग्लाइकोलिक एसिड 30% से हम, जब ग्लाइकोलिक पैड है उससे हम एक्सफोलिएशन कर रहे हैं. एक्सफोलिएशन क्यों जरूरी है?
क्योंकि जब तक ऊपर के डेड सेल्स रिमूव नहीं होंगे हम एंटी एजिंग जो भी चीज स्टिमुलेट करेंगे कोई फायदा नहीं होगा। नहीं, वो पेनिट्रेट करेगा, वो डर्ट जो है वो स्किन के और अंदर जाएगा। ओ, किसी पहले ब्रेकअप एग्जैक्टली पहले आप बाहर से क्लीन कीजिए, उसके बाद अंदर के कॉलेजन को आप स्टिमुलेट कीजिए। एक्सटर्नल क्लीनिंग या एक्सफोलिएशन रिसर्फेसिंग बहुत जरूरी, बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, अच्छा जी जी आगे में बादशाह सलामत जी जी हम बनाएंगे एलोवेरा हेयर ऑयल। ठीक है, अच्छा और इससे पहले कि एलोवेरा हेयर ऑयल अपनी चीज़ें आपको क्या चाहिए, आपको छुरी चाहिए? छुरी। कल से इंशाल्लाह शुरू होने जा रहा है हमारा बनो पाकिस्तान का कॉम्पिटिशन और ये जाएगा 23 मार्च तक और देखते हैं। और जिसने मैंने बोला था कि उम्र की कोई कैद नहीं है, इंशाल्लाह कल धुआंधार किस्म के हम ये स्टार्ट करने जा रहे हैं और फिर देखेंगे 23 मार्च को कौन बनता है पाकिस्तान की आवाज। जी हमने एलोवेरा जिला क्या करना भाई? हाँ, मुझे आना पड़ेगा। आप किधर आए? बिल्कुल इधर आ जाइए। आ जाइए। साफ है चाहिए आपको? जी बिल्कुल, फ्राई पैन में पानी है जी। पानी? मेरी पानी। जी। पानी फेंक दें क्या करें बताएं आप? इसमें कर लें। पानी फेंक दें। हम पानी पौधों में फेंकें। मैं जनाब पानी हाँ बिल्कुल कैरी में डाल दें। बिस्मिल्लाह। चला अच्छा जी हम जल्दी से हमने क्या करना है, हमने एलोवेरा का ये लोगों ने घर में रखना शुरू कर दिया। थैंक यू डॉक्टर। इसमें हम डालेंगे 35 रुपए का सरसों का तेल। अरे 35 का तो आपने सरसों का दाल ही डाल दिया है, बाकी 15 रुपए में क्या करेंगे? हाँ जी बहुत कुछ हो जाएगा। पक्की बात है? परेशानी होगी। अच्छा इससे बालों के जैसे भी मसाइल हो, बालों के कितने भी मसाइल हो उसके लिए इंतहाई मुफीद है, बहुत अच्छा है। अच्छा एलोवेरा आपने फ्रेश लेना है ना? अपना घर छोड़ के मजबूरी कैसे लगेंगे, किराया नहीं लगेगा? इनके घर पे गैस नहीं आ रही। अच्छा टाइम कम है, मजबूरी है ना। अच्छा हमने एलोवेरा इस तरह से लेना है और उसको ऐसे काटना है। अच्छा ठीक है, चौक चौक क्यूब की शक्ल में। चौक चौक इस तरह से काट दो। क्यूब आ गया। अच्छा एलोवेरा, और इससे ये होगा कि आपका इब्तदाई जो गंजपन है वो भी खत्म होगा और बालों के लिए। अच्छा ये वो ऑयल है जो आम हम सोच रहे हैं कि इसमें एलोवेरा डाला, लेकिन इसके अलावा बालों में इस ऑयल से चिपचिपाहट पैदा नहीं होगी। अच्छा। लेकिन अगर आप इसका पल्प डालेंगे एलोवेरा का तो फिर होगी, फिर होगी। अच्छा फिर होगी, वरना तो नहीं होगी, क्योंकि इसमें हम रीठा डालते हैं। रीठा डाल दिया। अच्छा इससे हमने अच्छा रीठे की गुठली निकाल के, हाँ रीठे की गुठली निकाल के इसका रीठा कितने का आया भाई? रीठा आया 10 रुपए का। अच्छा जी अब और 5 रुपए का वो हो गया एलोवेरा हो गया, 45 हो गया, बात खत्म। 50 रुपए पूरे, 50 पूरे हो गए, बाकी गैस आपको घर की चलानी पड़ेगी। ठीक है जी। और ये थोड़ी देर पकेगा और उसके बाद जैसे ही ये जलने के करीब वो धुआं देने लगे अच्छा। हम इसको उतार लेंगे, पूरी तरह से इसको नहीं जलाना। अच्छा। और एलो जी ताड़ा एलोवेरा का तेल तैयार हो। नहीं निकाल देना, बस इसमें एहतियात इस चीज का रखना है आपने। एलोवेरा एलोवेरा को पूरी तरह से नहीं जलाना, एलोवेरा थोड़ा सा ब्राउन हो जाए और ये रीठे के छिलके जो है वो जलने के बाल लंबे होंगे, इब्तदाई गंजपन खत्म होगा। में कितने लंबे बाल हो जाएंगे मुझे? अच्छा इसमें एक महीने में अगर बालों में फर्ज करें कि लंबे से मुराद ये कि बालों को लंबा इतना नहीं करेगा ये, जैसे कि लेकिन बाल निकालेगा ग्रोथ के लिए, लेकिन एक बालों नहीं, बालों के ग्रोथ के लिए फिर आपको इसमें एक अंडा डालना पड़ेगा, अंडे उबले हुए अंडे की एक जर्दी डाल दें, वो फिर इजाफी हो जाएगा बजट में। हाँ फिर 60 रुपए हो जाएंगे। ठीक है यानी कि बाल गिर गए हैं वो आ जाएंगे, जो वो आ जाएंगे, बालों के अंदर बफ है, डैंड्रफ है, गंजपन है, एलोपेशिया है, वो खत्म हो जाएगा। क्या बात है, जबरदस्त जी शेफरा। अच्छा गोल्ड फेशियल बताएंगे हम? गोल्ड फेशियल बताएंगे, कितना महंगा होता है? ये कौन सा 50 रुपए में? 50 रुपए में? लेकिन अभी ना ब्रेक भी आ रही है, क्यों भाई? पड़ोसी आ गए। अगर वालेकुम अस्सलाम कौन बात कर रही है जी? अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम मैं जी मेरी बहन मैं अक्सर बात कर रही हूँ लाहौर से। कैसी है? ठीक है मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मुझे डॉक्टर खोल से बात करनी है। अस्सलाम कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक डॉक्टर खुरम। कुछ ना दिन पहले
मेरे ना हैंड जल गया था। अच्छा जी, अच्छा बिल्कुल। तो उसका निशान बहुत ही, मतलब बहुत चीजें अप्लाई की है, नहीं जा रहा उसका निशान। नहीं बिल्कुल जाएगा अक्सर। एक क्रीम लिखी है, आराम से लाहौर में मिलेगी। सोल्को सिरिल, SOL CO SUREYL, सोल्को सिरिल क्रीम, उसके साथ नारियल का तेल और विटामिन ई के 4 कैप्सूल, ये मिक्स करके क्रीम लगाएं और बना लें और पूरे हाथों पे लगाएं और बॉडी पे जहां जहां जल गए। 2 टाइम टेबलेट आप खाएं सेंगोबियॉन और इंशाल्लाह 1 महीने के बाद हमें जरूर बताइएगा अच्छा, बहुत तेज से फर्क पड़े। एक और कॉल है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं बेटा? मैं बिल्कुल ठीक। कौन बात कर रही है जी? आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक जी। अच्छा बेटे, मुझे डॉक्टर फुरन से बात करनी है। बिल्कुल कीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम खुर्रम, आप कैसे हैं बेटे? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप बताइए ठीक ठाक हैं? मैं तो आपको बहुत ट्राई करती रही, ये शो पे बड़ा लगती हूं। नहीं नहीं बिल्कुल, आप कॉल करती रहेंगी, क्या हो गया आपको? आप बताइए, कोई मसला हो आप फौरन बताएं। आपकी आवाज बहुत ज्यादा कटती है और हमें समझ में नहीं आ रही, आप प्लीज दोबारा कॉल कीजिएगा। अच्छा ये अब आप क्या कर रही है, इससे क्या हो रही है, क्या मशीन है भाई? जल्दी अभी हम इनको विटामिन सी यानी कि एंटीऑक्सीडेंट होता है जी, उसकी पेनिट्रेशन स्किन में, ठीक है? उस पर आपने सीरम लगाया है? जी बिल्कुल, विटामिन सी स्किन के अंदर चला जाएगा, वो स्किन के अंदर जाएगा, ये पेनिट्रेशन करेगा, इनका स्किन बिल्कुल करेक्ट है। मेरे हाथ रख लिया, वाइब्रेशन और वाइब्रेशन से मैं डर गई, जो कि पेनिट्रेशन में हेल्प करता है, ठीक है? अच्छा जी, मुझे यहाँ पे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद जब मैं वापस आऊंगी तो फिर मैं जाऊंगी शेफ फरा के पास, क्योंकि शेफ फरा गोल्ड फेशियल 50 रुपए में करना बता रही है, तो सही मजा आएगा। ब्रेक के बाद मिलते हैं। ब्रेक जनाब, और मैं जल्दी से डॉक्टर अंबर के पास आ गई। डॉक्टर अंबर, ये क्या कर रहे हैं हम इनको? ये न्यू फेस है, ये पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रोड्स हैं, ठीक है? बीच में फ्रीक्वेंसीज पास होती हैं, ठीक है, जिससे लिफ्टिंग होती है, कॉलेजन अच्छा। को स्टिमुलेट करती है। ये क्या चीज है, मुझे इसके बाद जनाब, इसके बाद हम ये लगाएंगे। आपके हस्बैंड इस वक्त शो तो नहीं देख रहे होंगे, क्योंकि जब आप घर जाएंगी वो मास्क में देखने के बाद पता नहीं बहन आपको पहचाने ना पहचाने। ये ब्लू लाइट एक्ने के लिए होती है, ठीक है, रेड लाइट रिजुविनेशन के लिए होती है, और ग्रीन लाइट पिगमेंटेशन के लिए। हम रेड इस्तेमाल करेंगे, रेड हम, ठीक है। चले जनाब, इनको मास्क में चाह रही हूँ जरा, हम आपके मियाँ को कहकर आई थी देख कर आना शो में, मैं होंगी पता नहीं। आंखें बंद कीजिएगा, आंखें बंद रखिएगा, बस दैट्स इट। चलिए ओके जनाब, इनका तो हो रहा है, मैं गोल्ड फेशियल की तरफ आ गई हूँ, क्योंकि शेफ फरा गोल्ड फेशियल 50 रुपए की क्रीम से सारे आपके मसले हल हो जाएंगे। क्लींजिंग करने की जरूरत नहीं, फेस वॉश करने की जरूरत नहीं, बस आपने एक ही क्रीम लगाई और आपके सारे मसले हल हो जाएंगे, आपके डार्क सर्कल्स भी खत्म हो जाएंगे, ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। तो जल्दी से मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैंने लिया है जेलेटिन, टाइम थोड़ा सा कम होता है तो गर्म पानी लिया, उसमें तकरीबन 1 टीस्पून जेलेटिन पाउडर डाल के मैंने इसको मेल्ट कर दिया, तो इस तरह से ये गाढ़ा गाढ़ा सा हमारे पास बन गया। थोड़ी देर रख दें इसको 5-10 मिनट। जेलेटिन पाउडर 1 टीस्पून लिया था, जिसकी कॉस्ट आपको आ जाएगी 15 रुपये, और इसके अलावा मैंने हल्दी ले ली, हल्दी तकरीबन 5-10 रुपये की तो सारी आ जाती है, तो मैंने फिर भी इसके 5 रुपये लगा लिए, सही है? थोड़ी सी हल्दी ले ली, और दही मैंने लिया है तकरीबन 1 टेबल स्पून, तो दही के भी मैंने 10 रुपये लगा लिए, आप कर सकते हैं इसको प्लस कर सकते हैं सारे पैसों को। और फिर मैंने यहाँ पर लिया है बेसन, बेसन 5 रुपये का, वैसे 10 रुपये के तो ज़्यादा आ जाता है, तो मैंने 5 रुपये लगा ली, क्योंकि 1 टेबल स्पून ही हमें चाहिए। और विटामिन ई ऑयल, ये थोड़ा सा महंगा होता है, तो मैंने इसका 15 रुपये लगा ली, क्योंकि चाहिए हमें सिर्फ 1 टीस्पून, तो 15 रुपीज़ मैंने इसके लगा लिए हैं।
तो तकरीबन ये मेरे पास 45-50 के करीब आ जाता है, 45 आ जाता है ये। तो इसको आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इन तमाम चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से। अच्छा, इसमें आपकी क्लिनजिंग के लिए जेलेटिन डाल दिया था, जेलेटिन 1 टीस्पून डाला था, पानी में मेल्ट करके अच्छी तरह से गाढ़ा सा पेस्ट बन गया। और मैंने इसमें हल्दी डाली थी 1/2 टीस्पून, दही 1 टेबल स्पून, बेसन 1 टेबल स्पून, विटामिन ई ऑयल जो था 1 टीस्पून। अब बेसन आपकी क्लिनजिंग करेगा अच्छी तरीके से, और आपकी वाइटनिंग करेगा दही, और आपकी हीलिंग करेगा हल्दी, जेलेटिन टाइटनिंग करेगा, और जो मॉइस्चर देगा स्किन को शाइन करेगा विटामिन ई। तो सारी चीजें एक ही पैक में आपकी आ गई। तो ये गोल्ड फेशियल जो आप इतना महंगा जाके कराते हैं, 2-2.5-3-4-5-25 हजार तक का करवाते हैं, तो ये मैंने मसला हल कर दिया घर का। आपको शादी पे जाना है, टाइम नहीं है, पैसे नहीं है, कुछ गोल्ड का ही ले लें बजाय कि 25,000। बिल्कुल, आपने पैसे नहीं है तो आपने ये लगाना है अपने फेस पे, छोड़ देना है, और तकरीबन 10 से 15 मिनट के बाद गीला हाथ करके हल्का सा रब करना है, फेस धो लें, आपका बहुत जबरदस्त फेस हो जाएगा, आपके सारे मसाइल हल हो जाएंगे। तकरीबन 2 फंक्शन तो आपके निपट ही जाएंगे। वीक में कितनी दफा लगाना है? ये वीक में आप इसको एक ही दफा लगाएं। अगर आप शादियों में रोज रोज जा रहे हैं तो डेली लगाएं, क्योंकि आप मेहंदी पे जा रहे हैं, फिर आपने ये लगा लिया, साफ कर लिया, स्किन आपकी साफ होगी, फिर आपने शादी पे जाना है दोबारा, तो जब एक हफ्ते में 3 प्रोग्राम होते तो 3 दफा लगा ले, वरना 1 दफा लगा। जी हकीम शानू जी साहब, जल्दी से मैं कहती हूँ बालों का बता दें ताकि बाल लंबे। अरे नहीं भाई, देखें, बालों को लंबा करने के लिए टाइम कम है, बालों को लंबा करने के लिए जी बहुत ही इजी नुस्खा है, बहुत ही जल्दी बताइएगा। मैं रहूंगा, मुझे चुप कराने वाला भी कोई नहीं है। देखें, परा को परा की तबीयत इसमें लेना है आपने, परा बना ले। 25 रुपए का आपने तिल का ऑयल लेना है। जी जी, इसे गिलास में ही बना दे, गिलास में बना देते हैं, इतना जल्दी कर दिया। जी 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 बिल्कुल। इसमें हमने ये छड़ीला बूटी है, छड़ीला, छेद छड़ीला, छेद छड़ीला, ये आपने तकरीबन 5 रुपए का लेना है, छेद छड़ीला। ठीक है, छेद छबीला तो गाना है, क्या हो गया? नहीं, ये सिकाकाई, और ये सिकाकाई है, सिकाकाई होगी, ये भी तकरीबन 5 रुपए की लेनी है। अच्छा जी। और इसे 1 घंटा धूप में रख लेना है, पीना है 1 घंटा, नहीं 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 हो सॉरी, इसे 1 घंटा धूप में रख लेना, कांच के गिलास में हो या कांच के बर्तन में हो, इसे 1 घंटा धूप में रख लेना। उसके बाद जब भी तेल की जरूरत हो सिर्फ ये तेल लगाएं, और बालों की शाइन के लिए इसमें ये मेथी दाना, क्या और 1 दिन के बाद आपने लगाने नहीं, 1 दिन छोड़ के अल्टरनेट डे लगाना है। पहले वीक में बाल गिरना बंद होंगे, उसके बाद बाल घने होना और बढ़ने शुरू होंगे। अगर ये 1 महीना या कुछ अरसा इस्तेमाल करें, इन 50 रुपए का ऑयल आपका कम से कम 1.5 महीना चल जाएगा। क्या बात है, क्या बात है। अच्छा, सरसों का तेल आपने लेना है, सरसों का तेल है, छड़ीला है, सिकाकाई है, और मेथी दाना, चार चीजें टोटल। क्या बात। अच्छा, एक चीज मैं बताना चाहूंगा, अक्सर लोगों के हाथ पांव सुन होते हैं, वो काम कर रहे होते हैं हाथ सुन हो रहे होते हैं, चल रहे होते हैं पांव सुन हो रहे होते हैं, ये डायबिटिक पेशेंट्स के साथ भी होता है, और आमतौर पर भी कमजोर लोगों को भी होता है, जो खाना पीना छोड़ देते हैं उनके साथ भी, कमजोर लोगों के साथ भी होता है, खून की कमी की वजह से भी होता है। तो उसके लिए 2 बूटियां हैं, 1 अश्वगंधा गोरी, 1 सतावर मूसली, इन दोनों को मिला के पाउडर बना लें, आधी चम्मच सुबह आधी चम्मच शाम लें, लगातार 1 महीना यूज करें, इंशाल्लाह आप रनिंग करेंगे, काम करेंगे, हाथ नहीं सुनोगे, पांव सुनने। अच्छा डॉक्टर, आप क्या बनाएंगे? मुझे बड़ा जबरदस्त एक ऑयल बना रहा हूं, गुड लक गुड लक। जैसे बड़ा अच्छा सा ऑयल है, जैसे एक नेचुरली आपके बाल बहुत डॉक्टर फरमा, जब मैं फ्रेश कैसे लगता है, हल्की सी मैं जेलस हो रही हूं। लोगों का प्यार चेहरे पे आ रहा है, नाम भी बता दे, आवाम का प्यार है भाई, लेकर आया हूं, प्यार है आवाम का प्यार है, कोई आम सा प्यार, वो जो प्यार है ना लोगों का फोन से निकलता है, वो जैसे ब्रेक होती है सब। हेलो। अच्छा जी, ये देखिए, ये आगे 2 से 3 चमचे जैतून का तेल, जैतून का तेल, ठीक है, कितने में खाला, 7-8 रुपए, ठीक है ठीक है। 2 से 3 चमचे हमने डाला जी नारियल का तेल, ठीक है, ठीक है, ये हमने डाले थोड़े से, ये आ गए जी जैतून का तेल, नारियल का तेल, और ये बन रहा है बाल लंबे करने के लिए, और आपकी जुए बच्चों की जो बहुत सारी इस मौसम में आ जाती है उनके लिए, और माएं बेचारी इतनी परेशान होती है ना गर्मियों में, तो ज्यादा हो ही जाती है, बहुत हो जाती है। अच्छा, ये आगे नीम के पत्ते, ये बिल्कुल फ्री में मिलेंगे आपको हर जगह नीम, नहीं आप या, आप जिनको नीम के पत्ते ना मिले प्लीज डॉक्टर खुर्रम रशीद से रابطہ करें, उनके पास से आपको नीम के पत्ते बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, इनकी गली में दरख्त लगा हुआ है, नहीं नहीं बिल्कुल नीम। अच्छा, ये आ गया थोड़ा सा ग्लिसरीन,
ये एक कोटिंग करेगा आपके बाल जो रूखे, और एक लगता है ना लड़कियों को ज्यादा ट्रीटमेंट के बाद ड्राइनेस बहुत आ जाती है, बहुत ज्यादा आयरनिंग करती है, पसीना आ जाता है। अच्छा एकदम मेरी बात करते करते उन पे पड़ी ना, तो मैंने कहा अगर सगी मुझे देख ले मेरी जान निकल जाएगी। ओए होए यूं करके ना आज रात में ख्वाब में आए अगर हाय मैंने तो उधर ही बस अच्छा जी थोड़ा सा ख्वाब में भी बेहोश, नींद में बेहोश हो जाएंगे ना जब भी चाहे बना लेते हैं लोग। लेकिन बहुत अच्छा रिजल्ट है, हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा है, जबरदस्त अच्छा रिजल्ट है। अच्छा जी इसके अंदर हम डाले दो तेल, ग्लिसरीन, नीम के पत्ते, उसके अंदर ऐड किया थोड़ा सा मेथी दाना, चंद लौंगे, और ये थोड़ा सा पाउडर है जिसके अंदर अदरक और मेथी है, अदरक और मेथी का पाउडर है। ये आपके बालों को प्री मेच्योर ग्रेइंग, मतलब बहुत ज़्यादा लड़कियाँ स्पीकिंग कराती हैं तो उससे आपके बाल वक्त से पहले मतलब बीज में से वाइट होना शुरू हो जाते हैं, बीच में से बड़ा बड़ा गैप आता है। ये बहुत सिंपल सा तेल है, इससे बिल्कुल आपके बालों में बम भी फटा हुआ नहीं रहेगा और आपके बाल जो हमारे कराची में ह्यूमिडिटी इतनी होती है, अच्छा भला ब्लो ड्राई करा के जब आप खुद देखिएगा जब हम यहाँ पे भी शो कर रहे होते हैं तो इंसान अच्छे भले लड़की से बबर शेर बन जाते हैं, बाल ऐसे हो जाते हैं। और ये समंदर की हवा फिर पसीना साथ मिलके ना आप देखें तो ये बड़ा जबरदस्त तेल तैयार है। अच्छा और अब मैं फौरन मदिया टाइम भी कम है ना, 50 रुपए तैयार है, मगर मैं किसी के बालों का ट्रीटमेंट करता हूँ, आप आके बैठ जाइए और आप आ जाइए, आ जाइए कोई भी, आपको बताया था ना आ जाइए जी प्लीज, बिल्कुल आ जाइए बैठे और उनके बालों का करता हूँ मैं, उनका हल्का सा ये फ्री में हम समना की तरफ से करते हैं, कैरेटिन उनके बालों में लगाएंगे, तेल लगाएंगे, विटामिन देंगे और आप देखें उनके बाल और अच्छे होंगे। चलिए मैं अब जनाब छोटी सी ब्रेक पे जा रही हूँ और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो अभी आपके लिए और बहुत कुछ बाकी है, तो कहीं मजा आएगा, ब्रेक के बाद मिलते हैं। पाकिस्तान से मोहब्बत और जज्बा हुबुल वतनी जगाने के लिए मुनक्किद हो रहा है पाकिस्तानी आवाजों का सबसे बड़ा मुकाबला, जिसमें जमा हो रही हैं मुल्क भर से 14 आवाजें। 20 मार्च से 23 मार्च तक चलने वाले इस मुकाबले के जजेस होंगे नामवर गुलुकार आलमगीर, नईम अब्बास सूफी और अफशा अहमद। 23 मार्च को होगा प्रोग्राम का फिनाले और जीतने वाले खुशनसीब को मिलेंगे 1,00,000 रुपए। कौन बनेगा सीजन 4 में पाकिस्तान की आवाज, देखते रहिए बनो पाकिस्तान की आवाज। ब्रेक जनाब और डॉक्टर खुर्रम जो है वो इस वक्त अपना प्रोसीजर स्टार्ट करने वाले हैं, जिन्होंने भी तेल बनाया है ये लगाएंगे, फिर उसके बाद फॉलिकल्स में जैसे वो इंजेक्शन लगाते हैं वो लगाएंगे। अच्छा 40 दिनों में पेट कमर के साथ कैसे पेट कम हो जाएगा और कमर के साथ लग जाएगा पेट, टोटली तीन चीजें इसमें की स्त्री हो जाए, इसमें ये काली हड़ ठीक है, ये काली हड़ का पाउडर है, ये आपने लेना है 15 रुपए का, 20 रुपए का, ये है सौंफ ठीक है, काली हड़ का पाउडर, सौंफ का पाउडर काली हड़ का पाउडर, सौंफ का पाउडर। हाँ। एक चीज आती है ये सपिस्तान। बिल्कुल ठीक है इसका पाउडर सपिस्तान, ये उसका पाउडर है सही, तीन पाउडर सही। इन तीनों को मिलाकर हाँ। बारीक पाउडर बना लें, छोटा चाय वाला चम्मच दिन में 2 बार, सुबह नाश्ते से पहले, रात खाने से पहले आधी चाय वाली चम्मच सुबह, आधी चाय वाली चम्मच शाम, पानी के साथ ये लगातार 40 दिन यूज करें और आप इंचेस के हिसाब से आपके पेट कम होना शुरू होंगे। 40 दिन में इंशाल्लाह पेट कमर के साथ लग जाएगा। जबरदस्त 40 दिन बहुत जल्दी बात है, जबरदस्त। अच्छा मदिया सबने वजन कम करने की बहुत अच्छी अच्छी रेमेडी बताई, मैं एक अच्छा सा जूस बताती हूँ कि मेरी जो वजन कम करने की चीजें होती है, डाइट प्लान होता है वो चटपटा सा होता है, मजेदार होता है, ताकि मजे के साथ साथ आपका वजन कम हो। तो तकरीबन ये मैं ड्रिंक बना रही हूँ, बहुत अच्छी ड्रिंक है, एक ग्लास पानी ले लिया क्योंकि एक मिनट का टाइम दिया गया है, तो पास बनाती भी जाती हूँ, हाँ। और ये मेरे पास लौकी को मैंने थोड़ा सा बॉईल करके इसको पीस लिया है, तकरीबन 1 कप ये ले लूंगी मैं लौकी का। ऑरेंज जूस ले लेना है, ऑरेंज जूस आपको नहीं मिलता तो 1 टीस्पून आपने लेमन डाल देना है,
अगर ऑरेंजेस के मौसम चला जाता है तो 1 टीस्पून लेमन जूस डाल देना है। ऑरेंज जूस ले लिया, सुकुम बलंगा वो आपके पेट के सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, पेट आपका सही रहेगा, मेटाबॉलिज्म सही रहेगा, तो आपकी सेहत बनी रहेगी, वजन ऑटोमेटिकली आपका कम हो जाएगा। और जायके के लिए मैं थोड़ा सा इसमें ले रही हूँ जीरे का पाउडर, और इसको क्या करना है, कुछ नहीं करना, ब्लेंड करना है और पीना है। जब जब आपको भूख लगे इसको पी लें और आपका पेट भरा रहेगा। जब आपका पेट भरा रहेगा तो कुछ और खाने की क्रेविंग नहीं होगी। जब यही पीते रहेंगे तो आपका वजन 8 दिन में 4 से 5 किलो कम हुआ ही हुआ। क्या बात है भाई, ये तो बड़े फैसले करने के लिए। और फटाफट जी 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 बादशाह सामा जी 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 अच्छा जी ये ओके सही जी सही जी जी हाँ जी। अच्छा ये हमने पेट्रोलियम जेली सादा लेनी है, ये तकरीबन 35 रुपए की, ठीक है। और इसमें हमने मोम डालना है शहद वाला। अच्छा ये फेयर फेस क्रीम समझ लें इसे। अच्छा। इससे चेहरे की झाइयां और एक्ने के जो स्याह दाग होते हैं वो खत्म हो जाएंगे। अच्छा। ठीक है, हमने इसमें डालनी है 5 रुपए की देसी मोम। अच्छा मोम आप तकरीबन इतनी सी डाल लें। अच्छा ये गर्म होगी और ये पिघल जाएगी ना मोम इसमें वैसलीन में। उसके बाद हमने इसमें डालना है कमीला, कमीला पाउडर ये तकरीबन हमने 1/2 टीस्पून डालना है, ठीक है। अच्छा ये पिघल जाए, उसके बाद हम इसको उतार के रखेंगे, ये जम जाएगा, क्रीम की सूरत इख्तियार कर लेगा। इसको रात को सोते वक्त जहाँ जहाँ आपके झाइयाँ हैं वहाँ वहाँ लगाएं, और उसके बाद जो एक्ने के निशान रह जाते हैं, कील वहाँ से जो अपना निशान छोड़ जाते हैं, वो भी इसके इस्तेमाल से खत्म हो जाएगा। इसलिए इस क्रीम का नाम है जी फेयर फेस क्रीम, 50 रुपए। आवाज भी तो दे। और उधर जी, उधर जी जो प्रोसीजर शुरू किया था वो कहाँ तक पहुँचे डॉक्टर अंबर? और ये आखिरी चीज है, ये रिमूव करेंगे और द प्रोसीजर। क्या बात है भाई, जबरदस्त जी। यहाँ जनाब इनका तो प्रोसीजर हो चुका हुआ है, और आपका भी जो ओके ये भी बन चुकी है क्रीम, और क्रीम अपना कलर चेंज कर लेगी, ऑब्वियसली आपने इसमें कमीला पाउडर डाला हुआ है तो ठीक है उसका हो गया। तो जनाब आज मैंने आपको इतनी चीजें बताई हैं, वजन कम करना हो, गोल्ड फेशियल हो 50 रुपए में, और अभी तो बल्कि शाहनाज जी साहब ने बिल्कुल हैरान कर दिया, लेकिन हैरत हमें तब होगी जब ये 40 दिनों में आप ये टोटका आजमाएंगे, आपका वजन कम होगा तो हमें आके बताइएगा जरूर, क्योंकि आप लोगों का फीडबैक बहुत हेल्प आउट करता है, ठीक है। अच्छा क्या हुआ ये डॉक्टर फोरम, आप क्या सोच रहे थे? सोची प्यार बंदा गया, पूरी थेरेपी हो चुकी है। हाँ। पूरी थेरेपी हो चुकी है, बालों में हमने प्रोटीन का इंजेक्शन लगाया, यहाँ से थिनिंग हो रही थी, और अभी देखिए कुछ भी पेन नहीं हुआ, और नेचुरली से बाल पेन बाकी नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ, पता नहीं। अस्सलाम वालेकुम सासद, ये भी देखिए कबों की ब्लेसिंग से बच्चों को जी। अस्सलाम वालेकुम, हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम कौन बात कर रही है जी? अस्सलाम वालेकुम, मैं बात कर रही हूँ मेवाली से। जी जी मैम क्या पूछना चाहती हैं? सबसे पहले तो मैं आपकी तारीफ करना चाहूंगी, मुझे आप बहुत ऐसे लगते हैं छोटी होती जा रही है, अस्तग़फ़िरुल्लाह झूठ बोलने वाले के सर पे कब्बे की ब्लेसिंग। और आपके जितने भी डॉक्टर आते हैं फन के लिए, आपकी टीम के लिए मेरी बहुत सारी दुआएं, अल्लाह ताला इनको हमेशा खुश रखे। इलाही आमीन जी। अल्लाह पाक आपको बहुत खुश रखे, आप इतनी मोहब्बत से कॉल कर रही हैं और दुआएं दे रही हैं हमें। और मैंने डॉक्टर खुरम से बात करनी थी, मेरी बेटी है 8 साल की। जी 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 अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? और उसके सर के बाल जो है सारे सफेद हो रहे हैं, और उसका रंग भी इतना काला है, उसके स्कूल में बच्चे उसको इतना तंग करते हैं, पार्टी के मैंने उस पर पकौड़े बना के दिए, तो बच्चों ने उसको इतना तंग किया, कहते हैं पकौड़ा। नहीं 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 आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, बच्ची को एक काम करें, आप रोजाना 1 ग्लास दूध में चुटकी हल्दी डालें वो पिलाएं, और 1 चमचा चेस और एक स्पॉट सुबह शाम पिलाएं। दोबारा से बताएं क्या? चेस TRES-ORIX चेस और एक स्पॉट सुबह शाम 1-1 चमचा ये पिलाएं, और बच्ची के चेहरे पे आप बकरी के दूध की बलाई, ठीक है, उसके साथ ग्लिसरीन और थोड़ी सी हल्दी मिला के पूरे चेहरे पे लगाएं। बालों में आप मूली का तेल, मेथी दाना और उसके अंदर अजवाइन ये ऐड करके इसके बालों में लगाएं, और इसको शैम्पू भी एक देंगे बड़ा माइल्ड सा करेगा, बिल्कुल। आप मियां वाली कराची में आपको बुला रहे थे जनाब, मियां वाली भेजेंगे कल से इंशाल्लाह, देखना मत भूलेगा, बनो पाकिस्तान की आवाज। और जनाब जो जीतेगा इंशाल्लाह वो घर लेके जाएगा 1 लाख रुपए का इनाम, जो सेकंड होगा 50,000, और जो थर्ड होगी वो 10,000।
تو مختلف شہروں سے مختلف آوازوں کے ساتھ مختلف عمر کے لوگ آ رہے ہیں جو کل پارٹیسپیٹ کریں گے. تھینک یو سو مچ شیف فرح, تھینک یو سو مچ حکیم شاہنوردی صاحب, بادشاہ سلامت آپ کا اور خورم صاحب کا, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر عمر آپ کا کہ آپ نے اتنا زبردست ہمیں یہاں پہ کر کے دکھایا کہ کیسا ہوتا ہے, ہمیں ڈر لگ رہا تھا. اور اوور ٹو یو سندر, کوئی گانا ہو جائے آج مل جائے جی دھماکے. छबीला सजदा देखो फलो वाला चोला ओ छैल छबीला सजदा देखो फलो वाला चोला ओ छैल छबीला सजदा देखो फलो वाला चोला सौ साल बिच हिग जमदाए ते गया सोना डोला मेंदा रांझड़ा ओ मेंदा रांझड़ा ओ मेंदा रांझड़ा کر کر